देखते हैं क्या ये टीवी इस रोड रोलर से बच पाएगी, जिसके लिए हमने बुला लिया ये बड़ा सा भारी रोड रोलर और ये मोबाइल पहले इसके सामने रख दिया और रोड रोलर जैसे ही इसके ऊपर से गया मोबाइल दो हिस्सों में बढ़ चुका था। फिर बारी है लैपटॉप की, जिसे जमीन पे रख दिया और रोड रोलर लैपटॉप को तोड़ता हुआ उसके ऊपर से जा रहा था और लैपटॉप खत्म हो चुका था, पूरा चकनाचूर हो गया। पर मजा तो इस एयर मैट्रेस में आएगा, लेकिन इसका कुछ बिगड़ नहीं रहा था। पर फिर रोड रोलर ने इसको गुब्बारे की तरह फोड़ दिया। फिर अपने प्यारे डोरेमोन को भी बाहर रख दिया, लेकिन डोरेमोन अपनी सुपर पावर्स की वजह से वहाँ से जिंदा बच निकला। लेकिन ये टीवी कैसे बचेगी? रोड रोलर टीवी को धक्का देके उसके ऊपर चढ़ गया और उसे तोड़ता हुआ जा रहा था। फिर जब देखा तो टीवी चकनाचूर हो चुकी थी, अलग अलग हिस्सों में बिखर गई।